पप्पू ने सुबह जल्दी उठने के लिए नया मोबाइल अलार्म लगाया। रात को सोते समय बोला, कल से मैं बिल्कुल समय पर उठूंगा। सुबह अलार्म बजा, टिंग टिंग टिंग। पप्पू ने आंखें खोली, मोबाइल देखा और बोला, अरे वाह, अलार्म तो सही समय पर बज गया। इतना कहकर उसने अलार्म बंद किया और फिर आराम से सो गया। दोपहर को आंख खुली तो घड़ी देखी, 12 बजे। पप्पू चिल्लाया, अरे, अलार्म ने मुझे धोखा दे दिया। मोबाइल बोला मन ही मन, भाई, जगाना मेरा काम था, उठना तेरा।